हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो। तो आज मैं आपके लिए बनाने जा रही हूँ बहुत ही एक अच्छी रेसिपी। जो अभी ठंड का मौसम चल रहा है तो बहुत ही सर्दी जुकाम हो जाता है बड़ों को, बूढ़े लोगों को, बच्चे लोगों को। तो उससे बचने के लिए बहुत ही कारगर उपाय है, आप इसको ज़रूर इस्तेमाल करिएगा। और इसका बहुत ही लॉन्ग टर्म इफ़ेक्ट होता है। तो रेसिपी में ये लगेगा, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर है, और ये नटमैग होता है, जायफल है, ये हमने थोड़ा सा लिया है, ये अदरक है, और ये है शहद। तो सबसे पहले हम ये अदरक लेंगे और इसको हम घिसेंगे पहले इस तरह से। खूब अच्छे से घिसेंगे और फिर इसी से इसका हमको रस निकालना है। अदरक जो होता है वो बहुत ही फ़ायदा करता है सर्दी जुकाम खांसी के लिए। और जो कफ जमा हुआ रहता है हमारे सीने में, इसको ये निकालता है। तो हमको इस तरह से खूब बढ़िया से, करीब बड़ों के लिए तो करीब 1 चम्मच या पौना चम्मच, और छोटे बच्चों के लिए 1/4, और बच्चे हैं तो उनके लिए आधा चम्मच। तो इस तरह से हमको ये अदरक घिस लेना है खूब बढ़िया से। और फिर उसके बाद इसमें से इस तरह से करके इसको स्क्वीज़ कर लेना, मतलब इसको निचोड़ लेना है। तो देखिए कितने अच्छे से ये रस निकल आया है जी, इस तरह से। तो करीब ये 1 चम्मच के करीब ये हमको रस मिल गया है। अब उसी में ही हमको थोड़ा आधा चम्मच के करीब शहद मिलाना है, ये इस तरह से। छोटी चम्मच है तो ये हमको इसमें ये इस तरह से ये मिलाना है। और उसके बाद इसमें ये हमको ये नटमैग और काली मिर्च मिलाना है। तो काली मिर्च जो है हमको करीब 2 पिंच या 3 पिंच डालना है, और थोड़ा सा जरा सा नटमैग डालना है, बहुत सारा नहीं। तो ये हमारा एक अच्छा सा घोल तैयार हो गया, जो हमको सर्दी जुकाम खांसी में बहुत बहुत काम आता है और हमको बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी पहुंचाता है। इस तरह से हमको ये रात में सोने के पहले इसको पीना है। जैसे ये बड़े हैं तो इसको ये इस तरह से, ये छोटा चम्मच तो 2 चम्मच पीना है। यदि बच्चे हैं 15-16 साल के तो ये हमको इसको 1 चम्मच है, और छोटे बच्चे हैं तो उनको ये आधा चम्मच हमको ये देना है। रात में जब हम सोने जाएंगे तो उसके बाद इसको पीने के बाद पानी या कुछ भी खाना पीना नहीं है, इसको पिएंगे और सीधे सो जाएंगे। तो सुबह देखिएगा आपका गला एकदम साफ रहेगा, आपकी जो सर्दी है वो घट भी जाएगी। और इसके साथ में यदि आप रोज़ सुबह थोड़ा प्राणायाम भी करें, स्पेशली हो जाता है कपाल भारती, तो वो इन दोनों के फ़ायदे से आपको बहुत फ़ायदा होगा, और ये आपकी सर्दी जुकाम खांसी है वो अच्छे से छूमंतर हो जाएगी। मेरा वीडियो देखने के लिए आप सबका धन्यवाद। तो ये रेसिपी आप ज़रूर बनाइएगा, ट्राई करके देखिएगा और मुझे बताइएगा। यदि मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा, और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।